यार तो आज ना लॉन्च में कुछ यूनिक खाने का मन कर रहा था, इसलिए हमारी सवारी चली ऑथेंटिक नॉर्थ इंडियन रेस्टोरेंट में। इसका सीन पता है क्या है? इनकी सारी आइटम तो नॉर्थ इंडियन तरह ही थी, लेकिन इनका नाम थोड़ा यूनिक था। इनकी एम्बियंस देख के तो लग रहा था आज की बॉडी वाली कटने वाली है। इनकी मेन्यू एक बार चेक करो। मैंने तो पनीर कोल्हापुरी और एक गार्लिक नान ऑर्डर करा, लेकिन मेरी दोस्त ने हैदराबादी चिकन बिरयानी और मटन रोगन जोश ऑर्डर करा। एक बार इनकी गार्लिक नान को चेक करो, क्या लग रहा है। इनका ना पनीर तो सब था, लेकिन टेस्ट आज सच कुछ खास नहीं था। लेकिन मेरी दोस्त बता रही थी कि इनका बिरयानी तो मस्त था और इनका मटन भी अच्छा था। इस सब को रैप अप करने के बाद बिल पता है कितने का है यार? ऑलमोस्ट 1500 रुपए का। तो फिर कल मिलते हैं।